जब कोई सामने यॉर्निंग करता है, आप भी यॉर्निंग क्यों करने लगते हो? ये लेजीनेस नहीं है, ये साइंस है। हमारे ब्रेन में मिरर न्यूरॉन्स होते हैं। ये न्यूरॉन्स दूसरों के एक्शंस को कॉपी करते हैं बिना पूछे। इसलिए यॉर्निंग, स्माइलिंग या स्ट्रेस सब स्प्रेड होती है। तो नेक्स्ट टाइम याद रखना, आप वीक नहीं हो, आप ह्यूमन हो।